आज मैंने शुरुआत केज वाले पेड़ के साथ की। फिर मैं इनकी मटकी चेक करने लगा। यहाँ पर तो काफी अंडे आ चुके हैं। फिर मैं आ गया बाहर वालों के पास और पहले तो इनका पर्दा हटाया। फिर मैंने सोचा क्यों ना आज मटकियां चेक की जाए, तो मैं सीधा घुस गया कॉलोनी के अंदर। फिर मैं एक एक करके मटकियां चेक करने लगा। इन बच्चों की भी ग्रोथ अच्छी हो रही है। इस फीमेल के भी अंडे लगता खराब हो गए हैं और इस मटकी में देखो कितने बच्चे हैं। फिर जब मैंने अगली मटकी में देखा तो मुझे एक बच्चा मरा दिखा, तो मैंने उसे बाहर निकाला। फिर जब मैंने इससे अगली मटकी चेक की तो इसमें भी 2 बच्चे मरे थे। ये क्या हो रहा है यार, 3 बच्चे एक साथ एक्सपायर हो गए। इस मटकी में बच्चे थोड़े ज्यादा थे तो मैंने इसमें से 2 बच्चे उठाए और इस मटकी में रख दिए। और इसे देखो कैसे जाली काटने की कोशिश कर रहा है। बस कर भाई, तेरे से नहीं होगा। फिर मैंने सभी को डाइट भी दे दी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर देना।